अचारी स्री विद्या सागर्जी महराज के चड़नों में कोटी कोटी नमन सिद बने शिवसुद बने जो जिनकी थुती में निरत रहे दावा सम अतिकोप अनल को शांत किये अति विरत रहे मनो गुप्त के वचन गुप्त के काय गुप्त के धारक है जब जब बोले सत्य बोलते भावशुद्ध शिवसादक है दिन दुगुणी और आत चवुगुणी मुनिपद महिमा बढ़ा रहे जिन शाशन के दीप्त दीप हो और उजाला दिला रहे बद्द कर्म के गूड मूल पर घात लगाते कुशल रहे विद्ध सेद्ध पर सेद्ध छोड़ कर शिवसुख पाने मचल रहे मूल गुणों की मनियों से है जिन की शोभित देह रही शड़ द्रव्यों का निश्चय जिनको जिन में कुछ संदेह नहीं समयोचित आचरण करे हैं प्रमाद के जो शोशक हैं समदर्शन से शुद बने हैं निजगुण तो शक पोशक हैं पर दुख कातर सदय हिदय जो मोह विनाशक तपधारे पंच पाप से उर्ण परे हैं पले पुन्न में जग प्यारे जीव जन्तु से रहित थान में वास करे निज कथा करें जिनके मन में आशाना है दूर कुपत से तथा चरे बड़े बड़े उपवासा दिक से दंड इतना बहु तंडों से सुडोल सुंदर तनमन से हैं मुख मंडल कर डंडों से जीत रहे दो बीस परीशह किरिया करने योग करें सावदान संधान ग्यान से प्रमाद हरने योग हरें नेमों में है अचल में रुगिरी कंदर में असहाय रहे विजित मना है जित इंद्रिय है जितने द्रक जितकाय रहे दुस्स है दुखदा दुर्गति कारण लेशाओं से दूर रहे यथा जात हैं जिनके तन हैं जल मल से पूर रहे उत्तम उत्तम भावों से जो भावित करते आतम को राग लोब मात सर्य शाठ्य मद को तजते हैं अगतम को नहीं किसी से तुल ना जिन की जिनका जीवन तुल रहा सिद्धा सन्मन जिनके चलता आगम मन्थन विकुल रहा आर्त ध्यान से रोद्र ध्यान से पूर्ण यत्म से विमुख रहे धर्म ध्यान में शुक्ल ध्यान में यथा योग जो प्रमुख रहे कुगती मार्ग से दूर हुए हैं सुगती और गति मान हुए सात रिद्धिरस गारव छोड़े पुन्यवान गण मान्य हुए ग्रिश्म काल में गिरी पर तपते वर्शा में तरुतल रहते शीत काल आकास तले रह द्यतीत करते अगदहते बहुजन हित कर चरित धारते पुण्य पुण्ज है अभय रहे प्रभावना के हे तुभूत उन महाभाव के निले रहे इस विद अगनित गुणगण से जो सहित रहे हित सादक है ये जिन वर्तव भक्ति भाव में लीन रहे गणधारक है अपने दोनों कर कमलों को अपने मस्तक पर धरके उनके पद कमलों में नमता बार बार जुक जुक करके कशाय वशकट कर्म किये थे जनम मरण से युक्त हुए वीतराग मैं आत्म ध्यान से कर्म नष्ट कर मुक्त हुए प्रणाम उनको भी करता हूँ अखंड अक्छे धाम मिले मात्र प्रायोजन यही रहा है सुचिर काल विश्राम मिले निगन नायक भक्ति का करके कायोसर आलोचन उसका करूँ ले प्रभुतव संसर पंचा चारों रत्नत्रय से शोभित हु आचार्य महां शिवपत चलते और चलाते औरों को भी आर्य महां उपाध्याय उपदेश सदा दें चरित बोध का शिवपत का रत्नत्रय पालन में रत हो साधु सहारा जिनमत का भाव भक्ति से चाव शक्ति से निर्मल करकर निजमन को गंदू पूजू अर्चन कर लू नमन करू मैं गुरुगन को कष्ट दूर हो कर्म चूर हो बोधिलाब हो सदगति हो वीर मरण हो जिन पद मुझे को मिले सामने सनमतियो